दोस्तों, अगर आपने कभी हवाई जहाज़ में सफ़र किया है तो आपने नोटिस किया होगा कि हवाई जहाज़ में सिर्फ नीली ही सीटों का इस्तेमाल किया जाता है। बट क्या आप जानते हैं कि सिर्फ नीले ही कलर की सीटों का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? अगर नहीं तो चलो हम आपको बताते हैं। ज़्यादातर हवाई जहाज़ों में सिर्फ नीली सीटों का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है क्योंकि नीला रंग चिंता को शांत करने और डर से छुटकारा पाने में काफ़ी हद तक मददगार साबित होता है। साथ ही उन लोगों को इससे काफ़ी मदद मिलती है जो एयरोफोबिया नाम की बीमारी से ग्रस्त होते हैं। और इसके अलावा नीले कलर से एक फ़ायदा ये भी होता है कि इसमें धूल, गंदगी और दाग बहुत ही कम नज़र आते हैं।